हाँ, नमस्कार दोस्तों। इस चैनल में आपका पुनः स्वागत है। और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़, जो कि आपको घर पे ही बनाने की तरीका बताएंगे। और इससे फ़ायदा ये होगा कि आपको देख रहे हैं कि जाड़ों का ऋतु चालू हो चुका है, सीज़न आ चुका है, तो सर्दी जुकाम बुखार लगा रहता है बच्चों को, बुजुर्ग को, बड़ों को, तो उसमें बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो इसको हम बोलते हैं, इसमें क्या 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 चीज़ लेना है। तिरकुटी होता है, उसको शहद के साथ लेना है। इसके बारे में बता दूंगा कैसे लेना है, कब लेना है, तो पूरा डिटेल बता देता हूँ आपको। तो आप देख सकते हैं कि इसमें हम लोग मेन जो हमारा चीज़ होता है पीपली होता है, ये यहाँ पे है। ये मेरे पे 2 साल पुरानी पीपली है, बाकी तो हम लोग नई पीपली लेते हैं, नई मार्केट में होती है, लेकिन मैं 2 साल क्योंकि पीपली और गुड़ वगैरह ये चीज़ें, घी शहद जितना पुराना होता है फ़ायदा होता है। तो ये पीपली पंसारी है, इजीली मिल जाता है, आराम से मिल जाता है। और इसी का ये देखिए, मैंने ये कल हमारा तोड़ के आया था, ये लाए थे थोड़ा सा पिताजी, तो इसमें ये ऐसा सूखने के बाद ऐसा हो जाता है। और इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ, इसके अंदर बीज भरे होते हैं, ये देखिए इसके अंदर बीज होते हैं, और पीसने के बाद भी बीज निकलते होते हैं। तो ये पीपली हो गया हमारा फर्स्ट, इसको पीपली बोलते हैं। और दूसरा ये काली मिर्च, काली मिर्च से सभी आप लोग परिचित होंगे, हर घर में बन जाएगा, किचन में सबके रसोई में मसालों में होता है। तीसरा ये सौंठ पाउडर लेना है, लेकिन मैं अदरक दिखा दे रहा हूँ, लोग समझ नहीं पाते हैं, तो सौंठ पाउडर ये है। जैसे हमने अपने लोकल कंपनी का सौंठ पाउडर, जिंजर का जो पाउडर होता है ये होता है। तो ये 3 चीज़ें लेकर हमें बनाना है। कैसे क्या करना है, इन 3 चीज़ों को कूट लेना है, पीस लेना, पाउडर बना लेना है। तो सौंठ पाउडर मेरे पे ऑलरेडी पड़ा था। काली मिर्च को अपना ताज़ा कूटिएगा घर में, और हमेशा घर में सिलबट्टा रखिएगा, क्योंकि इसका बहुत ही बेनिफिट होता है। सारी दवाइयाँ या घर में कुछ भी बना सकते हैं जो आता है। तो जो मिक्सर वगैरह है, मिक्सिंग पीसते हैं, उसमें वो चीज़ नहीं आ पाती है क्वालिटी जो इसमें पत्थर पे पीसने से आती है। तो ये काली मिर्च का पाउडर हो गया। ये पीपली है, जो कि मैंने बताया जिसमें बीजी होते, देख लेंगे सफ़ेद और लाल लाल बीज दिख रहा है इसमें। तो ये चीज़ हो गया, पीपली हो गया, काली मिर्च हो गया, सौंठ पाउडर ये रहा हमारे पास। तो इन तीनों को मिला के हमें लेना है। और तीनों को कैसे लेना, अभी मैंने आपको अभी इससे पहले बना रहा था, मैंने देखा, तो ये मैं लिया था, तो 1 चम्मच इसका तीनों का पाउडर लेना, आधे किलो शहद में। यानी कि जो आप केजी शहद लेते हैं, इसमें आप केजी में 1 चम्मच ही तीनों डालना है। इसमें मैं डाल चुका हूँ, आपको दिखा देता हूँ। तो अब मैं इसमें डालूंगा नहीं, लेकिन इसको हमने अभी वेट करा था। 1 चम्मच में करीब 4 ग्राम आता है। मतलब जितना भी लेंगे तो आप बराबर मात्रा लेंगे। दिख रहा है, ये देखिए हमने 1 चम्मच ले लिया तीनों चीज़ में से। तो ये करीब 4 से 4 ग्राम के आसपास 1 चम्मच 4 ग्राम का होता है, क्योंकि पाउडर है तो ये हल्का होता है। बाकी चीज़ें जो होती है हमारे चम्मच के ऊपर डिपेंड करती है कि कैसा लें, तो इसलिए मैं 4 ग्राम ले लें या 5 ग्राम ले लें, इससे ज़्यादा ना लें। और ये बहुत ही फ़ायदेमंद है, इसको बताऊँगा अभी कैसे प्रयोग करना है। ये जैसे हमारा ये तिरकुटी बन गया, तो ये मार्केट में भी बनाया आ जाता है। अगर आप घर पर बनाना चाहें तो और बढ़िया है, क्योंकि ये चीज़ें मिल जाती हैं, आराम से आप बना सकते हैं। और इसके लिए एक सिलबट्टे की आपको ज़रूरत पड़ेगी, जिसपे पीसना हमें। तो मसाला वगैरह जिस पे पीसते हैं, तो सिलबट्टा ज़रूर रखें घर में। बहुत सी औषधियाँ जो उस पर आप बना सकते हैं। तो ये मिक्स हो गया, कितना बढ़िया आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप मिला लीजिएगा इन्हें, और इसे आधे लीटर शहद में डालना है। मैं यहाँ शहद में नहीं डालूंगा, क्योंकि मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ, तो आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इसमें ये पड़ चुका है। तो मेरे बच्चे की खांसी वगैरह हुई थी तो उसमें था। तो तीनों चीज़ें इसमें मिक्स है। वैसे तो इसे कहा जाता है कि 1 चम्मच शहद लें और उसमें 1 चुटकी पाउडर मिला दें, यानी 1 चम्मच शहद और 1 चुटकी। लेकिन आप मिलाएंगे तो रोज़ प्रॉब्लम होगी, आपको मिलेगा नहीं, शहद गिरेगा। तो इसलिए कि आधा लीटर शहद में दे दीजिएगा, इस तरह आराम से मिल जाएगा। और इसमें और बढ़िया है, शहद में पड़े पूरा शहद हमारा गुणकारी हो जाएगा और बहुत फायदेमंद हो जाएगा। और इसमें खासियत हो रही है कि सारी दवाइयाँ शहद में घुल मिल जाएंगी, इसके जो गुण है, अगर हम पहले से डाल के रखते हैं तो ठीक है दोस्तों। इसलिए आप और शहद यूज कर सकते हैं। शहद आप किसी भी कंपनी का ले लीजिए, सब मुझे तो एक ही जैसे लगती है। और अगर प्योर मिल जाए, किसी का घर का निकाला हो तो बहुत बढ़िया है। छोटी मक्खी का मिल जाए तो अति उत्तम है। और अगर मध्यम मक्खी का भी मिल जाए, मधुमक्खी का, तो वो भी सही है। लेकिन मार्केट में जो अवेलेबल हो वो शहद आप ले लीजिएगा, ज़्यादा वो मत करिएगा।
तो इसमें इन तीनों चीज़ों को लेना कैसे, देखिए छोटा बच्चा है तो उसको हम ये चीज़ नहीं देंगे। 6 महीने से साल भर से छोटे बच्चों को हमें ये नहीं देना जो कि भोजन नहीं कर रहा है, 6 महीने जो माना जाता है। तो 6 महीने बाद है तो उसको हम सिर्फ चटा देंगे, 2-2 घंटे बाद या 4-4 घंटे बाद इसको शहद चटाना है और ज़्यादा नहीं देना अगर उसे खांसी हो रहा है, क्योंकि ये भी बच्चा है, तीनों चीज़ें गर्म होती हैं। और इसी तरीके से अगर 5 साल का तक का बच्चा है तो उसको हम आधे चम्मच से थोड़ा कम लेंगे और उसको शहद दे देंगे। अगर खांसी जुकाम बुखार है तो उसको देते रहेंगे हम लोग इसे आधे चम्मच थोड़ा कम 3-4 बार दिन में दे देंगे। अगर वैसे भी अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे ही अगर युवा वर्ग है या हमारे बुजुर्ग वर्ग तो उनको 1 चम्मच दे सकते हैं, 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को और दोपहर में भी दे सकते हैं, तीनों टाइम। तो इसका खासियत ये कि अगर सुबह हम ब्रश करने के बाद इसको रोज ले लेते हैं 1-1 चम्मच तो कभी भी हमारे पे प्रॉब्लम आएगी नहीं। कौन कौन सी, सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार तक भी नहीं होता इससे। और बाकी इसमें क्या है कि इसके कई बेनिफिट्स हैं। जब आप खाएंगे तो आप देखेंगे आपको बहुत भूख भी लगेगी, क्योंकि ये पाचन शक्ति को बढ़ाता है और अपचन को दूर करता है। यानी कि अभी हमारा शरद ऋतु में तो हमारी जो हमारा मास है वो मंदाग्नि वहाँ पे हो जाती है, तो अग्नि हमारी कम हो जाती है, तो खाना हमारा पचता नहीं है। तो उस अग्नि को प्रज्वलित करता है और बढ़ाए रखता है, उसे अपनी जो आदर्श स्थिति है वहाँ तक पहुँचा देता है और इसलिए खाना पच जाता है, तो हमें भूख भी लगता है और खाना भी पचाता है। और साथ में ये जोड़ों के दर्द में भी ये नुस्खा काम करेगा। मैं नहीं कह रहा कि बिल्कुल रिलीफ कर देगा, लेकिन उसमें फ़ायदेमंद है हमारे लिए। और शहद तो आप जानते हैं कि हमारे लिए कितना गुणकारी है। माँ के दूध के बाद शहद बच्चों को हम दे सकते हैं, बुढ़ापे तक देते हैं, मरने के बाद भी उसके मुंह में शहद, गंगा जल, दूध डाला जाता है। तो इस चीज़ को आप देख सकते हैं कि एंटी बैक्टीरियल, एंटी फंगल वगैरह होने के कारण शहद कितना फ़ायदेमंद है। और साथ में जब ये तीनों चीज़ें पड़ जाती है तो हमारे तिरकुटे हो जाता है, तो पूरा एक अमृत बन गया। तो इसको सुबह शाम अगर किसी को नहीं भी प्रॉब्लम है, नहीं भी सर्दी जुकाम बुखार है तो वो ले सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। जाड़ों में आधा चम्मच तो ले ही ले। तो स्कूल वाले बच्चे जितने भी उनको आप दे सकते हैं, जो कि या फिर बाद में एलर्जिक ठंड के कारण प्रॉब्लम में आ जाते हैं, इस तरीके से हो जाता है। तो ये तो और आगे तिरकुटी के बारे में हमने यूज करा और कैसे करना है, ठीक है। तो इसे आप घर पे भी बना सकते हैं और काली मिर्च घर पे ही पीसिएगा, क्योंकि बाजार में मिल जाता है काली मिर्च का पाउडर, लेकिन वो उतना गुणकारी नहीं होता है, क्योंकि काली मिर्च उड़ जाती है, उसके गुण कम होते चल जाते हैं पीसने के। और इसी तरीके से सॉल्ट पाउडर ले सकते हैं मार्केट से, क्योंकि घर पीसने में प्रॉब्लम आएगी, लेकिन पीपली और काली मिर्च आप आराम से पीस सकते हैं सिलबट्टे पे, तो ये आप कर सकते हैं। और इसके साथ ही जैसे मैंने भी एक प्रैक्टिकल और प्रैक्टिकल क्या है, बच्चे का और हुआ था, उसे निमोनिया हो जाता है, 6 साल से कम के बच्चे हैं, तो उनको आप सिर्फ शहद दे सकते हैं और उनके सीने पे देसी गाय का घी का मालिश कर सकते हैं। और अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो उसमें लहसुन 4-5 कली पका दें सरसों के तेल में और उसकी मालिश कर सकते हैं, सीने पे लगा सकते हैं। तो कुछ उपाय करने से बच्चे बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएंगे और निमोनिया उनको नहीं पकड़ेगा। जब शुरुआत लगता है आपको उनको खांसी होने वाली है या उनके गले से आवाज़ आ रही है या कुछ आपको नॉर्मलिटी दिखती है, तो तभी आप तेल, सरसों का तेल, लहसुन वाला जो उसमें 3-4 कली कूट करके पका करके बच्चों को मालिश करना चालू कर दें और आप जाड़ों में इससे बचे रहेंगे। अन्यथा डॉक्टर के पास गए तो 30-35 हज़ार रुपये तो वो यूँ ले जाते हैं जैसे कि उन्होंने हमें कमा के दे रखा है। यानी कि एक दिन एडमिट होना बच्चे को, वो डाल देते हैं आईसीयू में, डाल देंगे, मशीनें लगा देंगे, भाप सिकाई करते रहेंगे और उसके बिल 5 से 10 हज़ार रुपये पर डे बनने 5 से 10 हज़ार। तो आप लोग इस तरीके से तेल उनको जरूर लगाइएगा गर्म करके, लहसुन का, और शहद बच्चों को जरूर चटाइएगा। छोटे बच्चे हों चाहे 1 महीने के हों, 6 महीने तक उनको शहद चटाते रहिएगा। और अगर 6 महीने से ऊपर है तो उनको ये वाला फार्मूला आप दे सकते हैं, थोड़ा थोड़ा चटा सकते हैं। और अगर 1 साल से और 8 साल के 5 साल के बीच में है तो फिर उसको उसी एज के हिसाब से मतलब आप खुद ही देते रहिएगा, क्योंकि घर की सारी ग्रेडियाँ होती है अच्छी, उन्हें सब पता होता है बच्चों को क्या देना है। इसलिए पहले बुजुर्ग लोग तो एक दूसरे पीढ़ी दर पीढ़ी सारे जितने हमारे गुण थे ट्रांसफ़र करते रहते थे, कि सास बहू को सिखाती रहती थी कि बच्चों को कैसे पालना है, क्या पालना है। लेकिन आजकल एकांकी परिवार की वजह से सब चीज़ विलुप्त हो गया, इसलिए परेशानी आ रही है। लेकिन फिर भी आप कोशिश करेंगे तो आप लोग कर सकते हैं ऐसा। ऐसी कोई बात नहीं कि कोई माँ हो जो अपने बच्चे के लिए नहीं कर सकती, वो सब कुछ कर सकती करना चाहे तो इस तरीके से तिरकुटी मैंने आपको बता दिया, शहद आप यूज कर सकते हैं। और इसका बहुत ही थोड़ा टेस्ट ठंडा ठंडा होता है और आप ये देते रहिएगा। और मैं खुद यूज करता हूँ, मेरे बच्चे को यही है, मैं उसे कोई खांसी वगैरह होता है कोई दवाई नहीं और गिलोय वगैरह देता रहता हूँ, बाकी सही रहता है। और इसी के साथ ही आप लोग हमारा चैनल देखते हैं, इसके लिए मेरे बहुत ही फीडबैक आती है, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे भी। और आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि इसे सब्सक्राइब करते रहिएगा और शेयर भी करते रहिएगा वीडियो, जिससे औरों को भी थोड़ा बहुत पता चलता रहे और बचे रहे लोग। क्योंकि मेरे अभी कुछ लोगों ने पूछा था आपका इस चैनल का मकसद क्या है, तो मैंने उन्हें बता दूं मेरा इसमें मकसद है, अर्निंग तो बाद में है, पहले मेरा यही काम है कि जो घर के मसाले हैं उनको प्रयोग करके बीमारी ना पड़े, यानी डॉक्टर के पास जाने से बचें, कि दवाई का इलाज ढूंढने से बढ़िया है कि हम बीमार ही ना पड़े। मेरा ये मकसद है और इसी मकसद को लेकर मैं आगे कार्य कर रहा हूँ और करता रहूँगा।
और आने वाले समय में जो हमारे किचन के 48 जड़ी बूटियाँ जो मसाले हैं भागवत जी के अनुसार, उसके बारे में आप लोगों की कोशिश चलेगी एक एक के बारे में, सबके बारे में बताऊँ कि उसका क्या बेनिफिट है। अगर जैसा मुझे फीडबैक मिलेगा उस हिसाब से मैं काम करूँगा और उस 48 जड़ी बूटियों के बारे में बताने की पूरी कोशिश करूँगा जो कि हमारे प्राचीन टाइम से रसोई घर में होते थे। तो इसी के साथ ही आप लोगों का धन्यवाद, आप लोगों ने मेरी वीडियो देखा और सुना, और इसको शेयर जरूर करिएगा। इसी साथ ही नमस्कार, धन्यवाद।